अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए आज बहुत ही ज़बरदस्त सी एक चीज़ लेके आया हूँ। हकीम साहब ने आज हमें ये नुस्खा बताया है और ये नुस्खा है जिन लोगों को सर्दियों में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम रहता है और गला बंद रहता है उसके लिए है। यहाँ पर जो चीज़ें बताई हैं बहुत ही कमाल की हैं। सबसे पहले सौंफ है 50 ग्राम, 10 ग्राम काली मिर्च है, 10 ग्राम दालचीनी है, 4 बड़ी इलायची हैं, एक जायफल है। जायफल को तोड़कर आपने इसके अंदर से जो गिरी या मगज निकलेगा वो इस्तेमाल करना है। 5 ग्राम लौंग है, लौंग आपने छोटे वाले लेने हैं। 10 ग्राम छोटी इलायची है और 30 ग्राम सूंठ है, ये अदरक से बनती है जो। अब करना क्या, आपने इन सारी चीज़ों को हल्का सा तवे के ऊपर रोस्ट करना है। इसमें से नमी जब खत्म हो जाएगी इस सूंठ को आपने कूंडी डंडे में पहले थोड़ा सा क्रश कर लेना है और उसके बाद आपने मिक्सी में डालना, नहीं तो मिक्सी जो है वो जलने के चांस हो सकते हैं। और उसके बाद इन सारी चीज़ों का बना लेना है पाउडर। अब पाउडर बनने के बाद आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहला तो ये है कि आप चाय लें, 1 कप चाय है उसके अंदर 1 चुटकी लास्ट में बिल्कुल डालें, 1 या 2 चुटकी, और उस चाय को पिएं, बहुत ही लाजवाब है। अगर वो आप नहीं चाहते, चाय नहीं अच्छी लगती, तो उसके साथ आप ये वाली ग्रीन टी लें। 1 कप पानी जैसे आपने बनानी है उसमें ये ग्रीन टी डालें और इसी हिसाब से ये 2 चुटकी ये पाउडर डालेंगे। और जब ये रेडी हो जाएगी इसमें हल्का सा गुड़ इस्तेमाल कर लें और लीमू का इस्तेमाल करें, बहुत ही लाजवाब बन जाएगा। और अगर आप वजन कम कर रहे हैं तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं और उसमें आपने शुगर का इस्तेमाल नहीं करना। और सोने पे सुहागा हो सकता है अगर आप इसके अंदर शहद का इस्तेमाल भी कर लें। तो रोजाना 1 कप पिएं, इंशाल्लाह सर्दियों में आपको कभी भी खांसी, नज़ला, जुकाम नहीं होगा और आपकी सेहत अच्छी रहेगी, आपका हाजमा ठीक रहेगा, मैदा ठीक रहेगा। जब मैदा ठीक है तो आप बिल्कुल फिट हैं। तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और हकीम साहब के लिए दुआ कीजिएगा। अगर आप कोई भी ऑर्डर करना चाहते हैं तो इनका चैनल है, यूट्यूब के ऊपर भी है, टिकटॉक पे भी है। नाम बताएं जी। हकीम ज़ियाद शाहिद, आप उसे सर्च कर सकते हैं, तो उस पर जाके इनसे रब्ता कर लें।